वाले प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, सीधे आपको वहीं लिए चलते हैं। Where do we stand on research on the vaccine and drugs? The global race for drugs and vaccines is on. Where is India in that race? We have prioritized. No? One needs to prioritize. You have finite resources, you have finite manpower, so you need to prioritize what you would like to do right now. One thing which we have prioritized is ICMR will try to look at repurposed molecules, go for their ex vivo or in vitro testing on the isolates that we have already generated, so that we get a clearer clue whether the drug works in the laboratory against this particular strain, and if the drug works, then we can take it up for subsequent trials. The initial priority in developing drugs is more towards repurposed molecules than new molecules, because new molecule research tends to take far longer a time, and we don't have so much of time when we are facing this particular infection. When it comes to vaccine, what we have done is we have asked DBT to undertake the vaccine development program well, because we don't have that kind of capacity which DBT has. It's also another sister ministry that we have. So DBT will try to look at this particular issue. At the same time, we are also keeping a watch on some of the scientific groups that are working on vaccines. Currently, there are altogether 30 different vaccine groups which are working on developing vaccine, of which at least five are already going to animal research, animal toxicity studies. What we have done is we have indicated our willingness to go for vaccine trials if they become ready, if they pass out animal study for our own Indian population. In order to look at the newer drugs that might come, we are also likely to start our participation soon in solidarity trial that WHO is starting. Earlier we did not do it because our numbers were so small that our contribution would have had looked minuscule and it would not have had looked proper. So that way we are using this base pretty strongly. At the same time, we are making an effort to develop indigenous diagnostics. You must be aware that National Institute of Virology develops indigenous diagnostics, and so far as these diagnostics are concerned, for dengue, for chikungunya, for many such diseases, we are main suppliers to the government national vector-borne diseases program, which we do free of cost. So we are also trying to run on the same course if it is required, and if we develop one, we will support the national program that way. 14. मेरे दो सवाल हैं। पहला सवाल मैडम श्रीवास्तव और लवग्रवाल साहब दे सकते हैं, माइग्रेंट लेबर से जुड़ा हुआ है ये। माइग्रेंट लेबर जो सड़कों पर जा रहे हैं, उनकी रोकथाम के लिए वो रुक सकें, आपने कहा कि होम सेक्रेटरी ने आज चिट्ठी लिखी, क्या पहले ये फैक्टर इन नहीं किया गया था? इंश्योर करेंगे कि ये लोग सड़कों पर जाना रोकें, और जो सड़कों पर चल रहे हैं लवग्रवाल साहब, उनकी सेफ्टी, सिक्योरिटी और हेल्थ बेनिफिट्स के लिए क्या इंतजाम किए गए हैं? और दूसरा सवाल मेरा गंगा खेड़कर साहब से है कि जो चाइना में जहां से वायरस ओरिजिनेट हुआ था, वहां पे कई टेस्टिंग किट्स बनी हैं और कुछ कंपनीज ने इंडिया में भी अप्रोच किया है, तो क्या हम चाइना से कुछ टेस्टिंग किट्स ले रहे हैं जो कि कह रही हैं कि 5 से 7 मिनट में शॉर्ट टाइम पीरियड के अंदर टेस्टिंग हो सकती है? आपने शायद मुझे बहुत ध्यान से सुना नहीं, पर बेसिकली इस पत्र द्वारा हमने ये रिक्वेस्ट स्टेट्स और यूटीज को रिएटरेट की है कि माइग्रेंट लेबरर्स का ध्यान दिया जाए। ये मुद्दा 2-3 दिनों से चल रहा है और बार बार इसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में, मीटिंग्स में और वेरियस जो हमारे ग्रुप्स हैं उन पे इस इशू पर काफ़ी डेलिब्रेशन। अब आप अगर आज आप देखेंगे तो काफी प्लीज जस्ट ऐड जस्ट इंतजाम हो जाए तो क्या सरकार इस बारे में कुछ सोच रही है कि उनके लिए 2 दिन के लिए, 3 दिन के लिए बसें चलाकर उनको अपने घर पहुंचा दिया जाए? जैसा कि आप वीडियो से
I think let's not all mix up this one. Let the answer come. लॉकडाउन का पर्पस ये है कि जो जहाँ है वो वहीं रहे, सुरक्षित और सेफ रहे. तो हमारे जो रिक्वेस्ट है स्टेट्स और यूटीज को वो यही है कि जहाँ भी ये लेबरर्स हैं वहाँ पे उनके एम्प्लॉयर्स से बात करके उनके लिए जो भी सुविधाएं उन्हें चाहिए, उनको सेफ रखने के लिए जो भी उनको फैसिलिटीज चाहिए उसका इंतज़ाम करें, चाहे वो फूड हो चाहे वो शेल्टर हो. और स्टेट्स और यूटीज ने अब इसकी तरफ काफ़ी कदम उठा भी रही हैं और इस समस्या को टैकल करने की कोशिश कर रही हैं. इसमें ये भी बहुत ज़रूरी है कि उनके फियर्स और एप्रीहेंशंस जो हैं उनको भी अले किया जाए. तो इसी उनमें अवेयरनेस भी जनरेट किया जाए जो जो उनके लिए फूड ग्रेन्स या फूड सप्लाई के लिए अरेंजमेंट्स किए जा रहे हैं. तो हमारा रिक्वेस्ट और हमारा निर्देश स्टेट्स और यूटीज को यही है कि वो इस पर फोकस करें. 19 जैसे कि आपने हेल्थ के विषय में कहा है और जैसे कि मेरे सीनियर कुलीग ने आपको भी बताया है कि हमारा मुख्य उद्देश्य यह है कि लॉकडाउन की स्थिति में मूवमेंट कम हो. जब मूवमेंट कम होगा तो उसके थ्रू जो हमारा एक एप्रीहेंशन होता है कि वायरस डिफरेंट जगह पर ट्रांसपोर्ट होगा वो कम होगा. तो पहले तो हम आपके थ्रू सबसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि किसी भी तरह के फियर में ना रहें, अननेसेसरी माइग्रेट करके इधर से उधर या वापस जाने की कोशिश ना करें. कृपया जहाँ पर आप हैं वहीं पर जैसे आप रूटीन में काम करते हैं वैसे रहें. और साथ में इन टर्म्स ऑफ हेल्थ सर्विसेज सारी स्टेट्स को, सारे जिले के जितने भी डीएम्स हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स हैं, उनको ऑलरेडी जो उनकी ड्यूटीज़ का भी पार्ट है और साथ में उनको एक स्पेसिफिकली रिक्वेस्ट भी की जा चुकी है कि जो हमारे वल्नरेबल सेक्शंस हैं जिसमें कि अब इन लोगों को भी हम समझ सकते हैं कि जो कि हमारे माइग्रेंट लेबरर्स हैं बिकॉज दे मे हैव सम एप्रीहेंशंस, तो उनको स्पेसिफिक ध्यान रखा जाए. अच्छा, तीसरा शायद मुझे पूछा था चाइना से टेस्ट किट 5 से 7 मिनट में होने वाले. दो तीन चीज़ें बोलूँगा. टेस्ट किट्स के लिए चाइना ही नहीं, हर जगह पे हम टेस्ट किट्स मिलाने की कोशिश कर रहे हैं. चाइना तो उसमें रहेगा ही, इसमें कोई शक नहीं. अब दूसरा सवाल ये है कि 5 और 7 मिनट में होने वाले टेस्ट आप प्रोक्योर कर रहे हैं क्या? ये जो 5 और 7 मिनट की जो आप बात कर रहे हैं वो PCR बेस्ड टेस्ट नहीं है, वो सीरोलॉजिक टेस्ट है. हम एंटीबॉडी ढूंढने की जब कोशिश करते हैं तो जल्दी हो सकते हैं. एंटीबॉडी की जो टेस्ट होती है वो हमको किसी को बीमारी हुई है क्या ये देखने के लिए एंटीबॉडी आने को टाइम लगता है. तो वो पहली ऑफर की तो टेस्ट होती नहीं, इसलिए उसका एक लिमिटेड एप्लीकेशन वो आगे चल के आएगा. लेकिन उनके किट्स के बारे में अगर बात कर रहे हैं वो भी हम खोजने की कोशिश कर रहे हैं कि वो कोई सप्लायर तैयार है क्या. इस तौर पे चाइना के पास सारे दुनिया की डिमांड ये डायग्नोस्टिक्स के लिए गई है, तो दे आर ऑल्सो फाइंडिंग इट डिफिकल्ट टू हैव स्टॉक्स सफिशेंट इनफ टू प्रोवाइड इट टू अदर्स. सर, आयुष्मान फ्रॉम मिरर नाउ. माई क्वेश्चन इज टू मिस्टर अग्रवाल. सर, फ्यू डेज अगो यू हैड सेड अबाउट द प्रोब्स विच वी हैड ऑर्डर्ड फ्रॉम जर्मनी 1 million एंड WHO. वॉट इज द स्टेटस ऑफ दैट सर? एंड देर आर रिपोर्ट्स ऑफ सम केसेज बींग डिटेक्टेड फ्रॉम द क्लस्टर्स विथ नो ट्रेवल हिस्ट्री. हाउ यू आर कंटेनिंग इट और प्रिवेंटिंग द कम्युनिटी आउटब्रेक आउट देयर? So as far as probe is concerned, Dr. Saab, if you can kindly respond, then I'll. Yeah, ये जो probe का जो हिसाब है मुझे लगता है आज उसमें के 5 लाख probe शायद आ चुके होंगे, ऐसा मेरा अंदाज है. आज आना था. प्रोब के बारे में इतनी चिंता करना अभी हमको छोड़ना पड़ेगा क्योंकि हम लोगों ने तकरीबन 3.4 मिलियन प्रोब्स के लिए ऑर्डर प्लेस की है, वो भी कभी तो भी सप्लाई होगी. उसमें थोड़े डिलेज हैं. जब भी अभी हम ऑर्डर प्लेस करते हैं उन्होंने डेट भी बोला, समझो मैं आज 27 तारीख को देता हूँ तो 2-3 दिन आगे पीछे का हमको कैलकुलेशन करके रहना पड़ता है. लेकिन टेस्ट कम गिरेंगे ऐसी कोई हालत नहीं है. देखिए, जैसे आपने कहा है कि कुछ जगहों पर थोड़े ज़्यादा केसेस आए हैं, कल भी मैंने इसके बारे में डिटेल में एक्सप्लेन किया था कि कुछ पर्टिकुलर केसेस में आइदर बिकॉज ऑफ लैक ऑफ प्रिकॉशन बाय द पर्सन हु वाज एक्चुअली हु हैड ए ट्रैवल हिस्ट्री और अदरवाइज
उनके आसपास के अगर कुछ लोग इन्फेक्ट होते हैं तो ऑब्वियसली उस प्रांत में उस जगह में थोड़े केसेस ज़्यादा आएंगे, और इस टाइप के केसेस को मैनेज करने के लिए देयर इज अ डिफाइंड प्रोटोकॉल। वो प्रोटोकॉल जो कंटेनमेंट स्ट्रेटजीज होती हैं उसके तहत हम जहाँ पर भी केसेस आते हैं वी आइडेंटिफाई कि उस केसेस का कंटेनमेंट जोन कौन सा एरिया होगा, हम उसको डिटेल एनालाइज करते हैं, हमारी रैपिड रेस्पॉन्स टीम्स जाती हैं और जो स्टेट गवर्नमेंट की अंतर्गत काम करती हैं वो जाके उस कंटेनमेंट जोन को डिफाइन करती हैं, बफर जोन को डिफाइन करती हैं, और उस पूरे एरिया में स्पेशल टीम्स बनाई जाती हैं। जो स्पेशल टीम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के और हेल्थ सेटअप के कॉम्बिनेशन से बनती हैं, जो जाकर उस पर्टिकुलर कंटेनमेंट जोन में हाउस टू हाउस सर्वे करती हैं। सर्वे करने के बाद अगर वहाँ पर कोई रेस्पिरेटरी इलनेस या कोई और इस टाइप के केसेस होते हैं उनको आइडेंटिफाई करके उन पर जिस टाइप का भी ट्रीटमेंट, जिस टाइप के केसेस पाए जाते हैं उस पर एक डिटेल एक्शन होता है, तो उसके तहत ही हम लोग काम करते हैं। हमारा पूरा एफर्ट हमेशा यह रहता है कि कहीं पर भी चाहे एक केस आए चाहे ज़्यादा नंबर केसेस आए, उस पर्टिकुलर एरिया में हमारे कंटेनमेंट एक्शन प्लान के तहत डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की चेयरमैनशिप में ये टीम्स ओवरऑल कोऑर्डिनेट करके उस चेन ऑफ ट्रांसमिशन को वहीं पर तोड़ने की कोशिश करें। WHO DG on 25th March in his press conference said, lockdown itself won't be enough, and he listed five other measures which are required. What is the status of these measures in India?